का लग नहीं रहा, लाइक ये प्रीमियम फील देता है। तो जहां तक बात है इस मोबाइल फोन के हैंड फील की या इस मोबाइल फोन के डिस्प्ले की, तो ये मोबाइल फोन पूरे नंबर लेकर जाता है। इनफैक्ट मैं कहूंगा इस प्राइस रेंज में 10 में से मैं इसको 9 दे सकता हूं। जहां पर चीजें थोड़ी सी कॉम्प्रोमाइज्ड हैं वो है इसके इंटरनल्स। यहां पर एक तो 3 GB रैम लगाई गई है और उसके साथ साथ यहां पर जो प्रोसेसर है वो यूनिसॉक का T606 लगाया गया है। अब यूनिसॉक T606 एक पावरफुल प्रोसेसर है, लेकिन इसका प्रॉब्लम यह है कि इसकी कॉम्पैटिबिलिटी और इसकी जो स्टेबिलिटी है वो उतनी बेहतर नहीं है।